पेट से आने वाली गुड़ गुड़ की आवाज़ की असल हकीकत। जब हम भूखे हों या खाना खाए लंबा वक्त गुजर चुका हो तो पेट में गुड़ गुड़ की आवाज़ सुनाई देती है और अक्सर लोग इसे पेट की तरफ से खाने की फरियाद समझते हैं, जबकि हकीकत कुछ और है। दरअसल ये आवाज़ भूख की वजह से नहीं, बल्कि मैदे की सफाई के अमल के दौरान पैदा होती है। छोटी आंत में खाने के हजम होने के 1 घंटे बाद मैदे से छोटी आंत की तरफ एक ताकतवर लहर सफ़र करती है, जिसका मकसद बचे कुचे खाने को मैदे से छोटी आंत में मुंतकिल करना होता है, ताकि मैदा मुकम्मल तौर पर खाली हो जाए और अगले खाने के लिए तैयार हो जाए। ये मैदे की सफाई का कुदरती तरीका है, लेकिन वक्फे वक्फे से कुछ खाते रहने वालों के जिस्म में ये अमल नहीं हो पाता। यही वजह है कि माहिरीन खुराक ये मशवरा देते हैं कि एक खाने के बाद तकरीबन 5 घंटे के लिए कुछ नहीं खाना चाहिए, ताकि इस दौरान तमाम खुराक मैदे से छोटी आंत में मुंतकिल हो जाए। तो अगली बार जब आपके पेट में गुड़गुड़ की आवाज़ हो तो याद रखें कि मैदे की सफाई का अमल जारी है और उसे भूख का इशारा समझकर कुछ खाने की गलती ना करें।